नमस्कार, मैं डॉक्टर तनु भारत वेद हेल्थ केयर से। आज मैं बात करूंगी तुलसी के बारे में। तुलसी जो हमारे घर में पूजा की विधि के लिए तो जानी ही जाती है, वहीं तुलसी में बहुत सारी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज होती हैं जो वो मेडिसिन पर्पस के बिहाफ पे भी काम करती है। बात करेंगे बेनिफिट्स ऑफ तुलसी के बारे में कि इससे हमें क्या-क्या लाभ हो सकते हैं। तो जो तुलसी है वो हमारी रेस्पिरेटरी जो इन्फेक्शन होता है या रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के लिए या रेस्पिरेटरी से रिलेटेड जो भी हमें इश्यूज होते हैं उसके लिए काफ़ी अच्छी होती है। जैसे कि कोल्ड कफ फीवर इनमें भी ये बहुत असरदार होती है। तुलसी इम्यूनिटी बूस्टर होती है। ये हमारी इम्यूनिटी को अच्छा रखती है जिससे कि हम बीमार कम पड़ते हैं। हमारी बॉडी में हेल्थ इश्यूज भी कम होते हैं और इन्फेक्शन से अच्छे से वो फाइट कर पाती है। तुलसी जो है वो एंटी पायरेटिक के लिए भी अच्छी होती है। लाइक मतलब जो फीवर आता है हमें, जैसे आज तौर पर आज सर्दियाँ हो रही हैं, सर्दी में बहुत ज़्यादा हमें कोल्ड कफ की शिकायत होती है। जैसा आजकल का मौसम हमारा चल रहा है, पॉल्यूशन के साथ-साथ प्लस डस्ट भी है, तो हमारे रेस्पिरेटरी ऑर्गन में दिक्कत हो जाती है, हमारे लंग्स में इन्फेक्शन होने लगता है। तो वहीं तुलसी इसमें बहुत कारगर होती है। तुलसी जो है वो पूरी बॉडी को एक तरह से एंटीऑक्सीडेंट करती है, मतलब ये हमारे ब्लड को फ़िल्टर करती है, ब्लड की सफाई करती है, जिससे हमारे जो ऑर्गन्स हैं वो भी अच्छे से काम करते हैं, प्लस हमारी बॉडी में नेचुरल ग्लो आता है। तुलसी अब किसको नहीं लेनी है, जो लोग एलर्जिक होते हैं तुलसी से, वो ना लें। जैसे कि उनको इचिंग, रैशेज़ की अगर शिकायत है, तो एक बार वो अपने डॉक्टर को दिखा लें। जिन लोगों को ब्लड थिनिंग में दिक्कत है, जैसे जिनका बहुत ब्लड पतला है, K2 इसमें जो तुलसी है उसमें K2 विटामिन पाया जाता है जो ब्लड थिनिंग का काम करता है। तो ब्लड थिनिंग जो हाई ब्लड प्रेशर के लोग हैं वो प्लीज़ इसको ना लें, वो एक बार अपने डॉक्टर से सलाह मशवरा कर लें। प्रेग्नेंट लेडी इसको इसलिए ना लें क्योंकि तुलसी में कुछ कंपोनेंट्स ऐसे हैं जो यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन को बढ़ा सकते हैं, जिससे कि आपको मिसकैरेज की समस्या हो सकती है या फिर आगे जाके और भी दिक्कतें आ सकती हैं। तो आप तुलसी को अगर ले रहे हो तो अपनी प्लीज़ एक बार आप डॉक्टर को दिखा लो। अब तुलसी इम्यूनिटी के लिए अच्छी है, उसके लिए मैं आपको छोटा-सा काढ़ा बताती हूँ। काढ़ा आप उसको अपने घर पे आसानी से बना सकते हैं क्योंकि हमारे घर पे सारी चीज़ें आज के टाइम पे उपलब्ध होती हैं। 2 काली मिर्च, 2 लौंग, तुलसी के कुछ पत्ते, 1 दालचीनी और थोड़ा-सा अदरक का टुकड़ा। आप इसको 1 ग्लास पानी में उबालिए। उबालने के बाद जब ये आधा रह जाए, आधा रहने के बाद आप इसको छान लीजिए। अगर आप इसको ऐसे नहीं ले सकते तो इसमें थोड़ा-सा आप शहद मिला लीजिए। शहद मिलाने के बाद आप इसको सिप-सिप करके पीजिए। जो भी आपको ये फ्लू होता है, जो भी आपको ये फ़ीवर है, इन्फेक्शन है किसी भी तरह का, आप इसमें ये बहुत ज़्यादा असरदार होगा। आपकी नाक बंद है, खाँसी आपको बहुत ज़्यादा है, आपको इसमें भी ये बहुत ज़्यादा आराम देगी। आप तुलसी को पत्तों की में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे सुबह आप टहलते हैं अपने गार्डन में या कहीं भी आपने पौधा लगा रखा है, आप 8-7 पत्तियाँ तोड़िए, इनको धुलिए, धुलने के बाद आप इनको ले सकते हैं। आप तुलसी की चाय में ले सकते हैं, जो हम घर पर अपनी नॉर्मल चाय बनाते हैं मसाले वाली, उसमें आप तुलसी को डालिए, आप उसको ऐसे ले सकते हैं। तुलसी का अर्क आप ले सकते हैं, तुलसी की वटी आती है, आप उसे सुबह-शाम ले सकते हैं या तुलसी का आप पत्तियों को सुखाकर उसका पाउडर बना लीजिए, पानी में घोल कर पी लीजिए। आप किसी भी तरह से ले सकते हैं, जैसे आपको कंफर्टेबल हो। तो तुलसी हमारे घर में बहुत आसानी से मिलती है, ये भी नहीं कि हमें नहीं कहीं नहीं मिल सकती, हर जगह तुलसी है, हर जगह ये बहुत आराम से मिल जाती है, घरों में हमारे उपलब्ध रहती ही है। तो आज ही आप इसको अपनी दिनचर्या में शामिल करो, आपको ये बहुत लाभ देगी, खासकर ठंड के मौसम के लिए तो तुलसी बहुत अच्छा है। तो आप प्लीज़ ऐसे ही जानकारी के लिए आगे हमारी वीडियोज़ को खूब सारा प्यार दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। थैंक यू। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और हमें डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे फॉलो भी कर सकते हैं।